ये लो टट्टी। भाई मेरी गाड़ी को अंदर जाने दो। नहीं, मेरी गाड़ी की तरह करा के लाओ तब अंदर जाए। ओके भाई। अबे भाई मेरे गाड़ी को कलर कर दो मिट्टी की तरह। आप रोक क्यों रहे हो भाई? तुम मेरे वीडियो को कोई लाइक नहीं करता है। नहीं भाई, ये सब लोग बहुत अच्छे हैं, तुम्हारी वीडियो को लाइक कर देंगे। ओके भाई, ये लो तुम्हारी गाड़ी कलर हो गई। चलो हटो हटो। हाँ ठीक है, तुम्हारी गाड़ी हमारी गाड़ी की तरह हो गई। अब लाइक सब्सक्राइब करो।